नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त अपने YouTube चैनल कनक ब्लॉग पर स्वागत करता हूं। और आप सब कैसे हैं? आशा है कि आप सभी अच्छे होंगे और आपके सारे परिंदे भी फिट फाट होंगे। तो जैसा कि आप मेरे सामने देख रहे हैं, ये संबर वाला कलचोचे हैं। और ये कलचोचे बहुत रेयर होते हैं। उसकी वजह ये होती है कि इनकी चोंच तो काली होती है, लेकिन इनके पंजे के नाखून जो है वाइट कलर के होते हैं। और ये उड़ने में बहुत ही नंबर वन है भाई। अभी मैंने जल्दी इसको उड़ा के चेक किया है, कम से कम इसने जो है 7 घंटे 10 मिनट उड़ान मारी है। तो मैंने इससे बच्चे लेने का केवल सोचा है। ठीक है भाई, ये देखिए। और जो नस्ली कबूतर होते हैं उनके अंदर एक क्वालिटी और होती है। आप इनके नाखून देखिए, नाखून कितने बड़े हैं। ठीक है, ये देखिए, नाखून आप देख लीजिए कितने बड़े हैं। और पंजे भी इनके बड़े होते हैं, जो संभल वाले होते हैं इनके पंजे भी बड़े होते हैं। ये देखिए, नाखून देख लीजिए भाई। ठीक है। और इसका जो मैंने जोड़ा लगाया है, जो मेरे यहाँ लल्लू में बच्ची फीमेल निकली थी, उसके साथ मैंने इसका जोड़ा लगाया है। ये इसकी मादी है और ये पूरा जोड़ा है। नर, मेल और फीमेल का जोड़ा है। तो आप कमेंट करके ये ज़रूर बताइएगा कि आपको नर कैसा लगा, और नर के साथ जो मैंने फीमेल लगा रखी है उसका जोड़ा कैसा लगा। ठीक है भाई।